बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया। रह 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 देख के थोड़ा एक बार आवाज थोड़ा मेरे पास आओ भाई। वो बुलेट की ब्रेकिंग और इसकी ब्रेकिंग भाई। व्हाट इज अप एवरीबॉडी। सो भाई आज के व्लॉग में भाई बुलेट की आवाज़ तो आपने वैसे भी सुन रखी है, पर फिर भी एक बार दिखा देता हूँ भाई। थोड़ा एक बार आप थोड़ा मेरे पास आ, इग्निशन ऑन। कोई दिक्कत नहीं। बुलेट की आवाज़ आपने सुनी रखी है, लेकिन ना आज कुछ स्पेशल। ये बाइक पल्सर 2018 भाई, इसकी जो आवाज़ मैंने सुनी है ना, मतलब वो नेक्स्ट लेवल है, बहुत नेक्स्ट लेवल है। वो मैं सुनाना चाहता हूँ आप सभी को। तो देखते हैं आवाज़ कैसी है भाई। कंडीशन बहुत नेक्स्ट लेवल है। और मैं भाई थोड़ा एक बार मैं स्टार्ट करके दिखाता हूँ आवाज़। थोड़ा एक बार आवाज़ थोड़ा मेरे पास आओ भाई। वो आवाज़ सुनी भाई आपने, बहुत नेक्स्ट लेवल आवाज़ है, बहुत ज़्यादा। इसकी आवाज़ भी बहुत नेक्स्ट लेवल है। बाय द वे मैं सोच रहा था कि बफिंग दोबारा करवाई जाए एक बार, मतलब बहुत ज़्यादा बफिंग मतलब ना के बराबर है। पर इसकी जो आवाज़ है ना, मतलब मैं इसकी वैसे फ्लाई बाय साउंड सुनाता हूँ आपको। तो भैया भाई की अरे जयदीप आ जाए यार, निंजाली सुना दे। निंजाली भाई कति निंजाली आवाज आ, मतलब गलिया में जब लिकड़े ना मानस नु देखा मैं निंजा लिकड़न आ रही है, मतलब निंजा स्टोरी जैसी आवाज हो रहा है। घना गदर सोदा भाई। दिखा दे मैं फ्लाई बाय साउंड। आवाज नहीं आ रही मेरे भाई, दिखा दे मैं टूटा लगा गया। आवाज बहुत नेक्स्ट लेवल है भाई, बहुत नेक्स्ट लेवल है। और इसकी आवाज़ तो पता ही है बाप। वैसे थोड़े दिन के बाद मैं हार्ले लाने की सोच रहा हूँ, हार्ले डेविडसन 350। देखते हैं उसका भी, अभी देखते हैं इसका फ्लाई बाय साउंड। बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया। रह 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 देख के पा मोचा की को बात ना। स्टैंड ला कोई ना, ला ले नहीं चला रहे। क्या बात होगी थी भाई? सवाद ले बताइए अगाएगी आवाज भाई, बहुत नेक्स्ट लेवल है, बहुत नेक्स्ट लेवल है। तो भाई देखते हैं, अगर आपको मतलब इस बाइक की आवाज़ बहुत सही लग रही है मतलब, तो कमेंट करना और लाइक कर दो वीडियो को यार। बहुत टाइम बाद मतलब एक लॉन्ग वीडियो डाल रहा हूँ। बहुत सही है भाई। 2018 मॉडल हो, इतना वेल मेंटेन। और भाई अपनी बाइक का हिसाब किताब देखो। उस सीट कवर यहाँ से फट गया है, तो सीट कवर भी डालूंगा थोड़ी दिन में, देखते हैं भाई। अगर बाइक इस लेवल की मेंटेन रखनी है ना, मतलब इस लेवल की मेंटेन, तो भाई मैनू नहीं कहता टाइम पर सर्विस कराओ, टाइम पर पेट्रोल भराओ, कुछ नहीं करना। अपना एक छोटा सा मूल मंत्र दूंगा बाइक इसी मेंटेन लिटरली भाई। अराउंड और मतलब कहने आसपास जितने भी है ई जी सी मेंटेन बाइक है कौन, लिटरली है कौन बाइक। ठीक है, नंबर प्लेट भी भाई थोड़ी अलग डाल की है भाई ने। भाई छोटे से भाई थे एक भाई, एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, जाट ने लिखवा तो ले कोई बात ना, जट्टा के बारे कोई बात ना, पर हेड है इन्हें गोल्डन में लिखवाओ।
ठीक है ना, यू नो रॉयल लुक आती है। तो भाई छोटा सा मूल मंत्र ही है कि बाइक ने एक हाथ में रखो, एक हाथ में रखना के मतलब है दूसरे तक खामा खा नहीं देनी है भाई। एमरजेंसी अलग बात हो रहा है, अरे खामा खा ना देनी बाइक, ठीक है। क्योंकि जो सबकी बाइक हो रहा है, सबका सौदा हो रहा है ना, वो किसी का ना होता, जो सबका वो किसी का नहीं, ठीक है। तो भाई यही बात लेके अगली वीडियो में मिलते हैं। वीडियो कैसी लगी नीचे लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत जल्द हम मेरे ख्याल से 5000 सब्सक्राइबर कंप्लीट कर लेंगे और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कल या परसों। टिल देन नोट प्लीज़, थैंक यू।